अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि फिटफाट होंगे और खैर आफियत से होंगे। मेरा नाम मोहसिन अली है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा, ये देखिए, ये जो आप पीस देख रहे हैं, इसको वैसे देसी ज़ुबान में फूल कहते हैं और इंग्लिश में इसको बटन कहते हैं। ये दूरबीन स्टडी का बटन है। दूरबीन स्टडी क्या होती है वो इंशाल्लाह इस चैनल के ऊपर आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, क्योंकि ये जो चैनल है मेरा, इसके ऊपर लेथ मशीन के हवाले से वीडियो आया करेंगी। लेथ मशीन के मुतालिक कोई भी वीडियो, कोई भी पार्ट जो है ना, वो जब भी बनेगा, क्योंकि हम लोग लेथ मशीन तैयार करते हैं खुद। लेथ मशीन के मुतालिक कोई भी जो है ना वो पार्ट, इस जो भी पार्ट बनेगा वो इस चैनल के ऊपर आया करेगा। तो आप जल्दी से जल्दी अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आने वाली न्यू अपडेट्स बआसानी आपको मिल जाए। इस चैनल के ऊपर जो है ना वो आपको लेथ मशीन के हवाले से स्पिंडल, पुली, स्लाइटें, फ्रेम पॉलिश, बेड स्क्रैपिंग, स्लाइटें, ऊपर से जो है ना शेपर, हर चीज़ जो है ना वो इस चैनल के ऊपर आपको करके दिखाई जाएगी। ये मैंने न्यू चैनल बनाया है क्योंकि मेरा एक चैनल था जो कि टेक्निकल मशीन के नाम से मेरा एक चैनल था। वो एक मसला पड़ा था जिसकी वजह से वो चैनल जो है वो मेरा डिमोनेटाइज हो गया। इस वजह से मैंने ये न्यू चैनल बनाया। तो आप जो भी मेरी वीडियो में नया है तो आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, ताकि आप लोगों की खिदमत में न्यू से न्यू वीडियो और अच्छे से अच्छी वीडियो लेकर आया करूँ, जिसके बारे में आपको पता चले और आपकी जो है ना वो नॉलेज में इजाफ़ा हो। ठीक है, तो आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सपोर्ट करें अपने भाई को। अच्छा, आपको आज मैं पहले इस पार्ट्स के बारे में बताता चलूँ। ये दूरबीन स्टडी का पार्ट है, ये फूल है। ठीक है, इसके आगे एक जो है ना वो गुटका लगा होता है, जिसकी मदद से दूरबीन स्टडी क्या होती है, वो एक बड़ा सा पीस होता है। लेथ मशीन के आगे एक जो है ना वो चक लगा होता है, और अगर हम लोग स्पिंडल को बोर करना हो तो ये लेथ मशीन है। ठीक है, ये चक जो लगा हुआ है, ठीक है, इसके अंदर आपको सुराख नज़र आ रहा होगा, बोर हुआ है। अगर आप लोगों ने कोई भी चीज़ को बोर करना है तो उसके लिए हमें दूरबीन स्टडी की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, दूरबीन स्टडी होती है ये जो, बल्कि आपको मैं बताऊंगा, दिखाऊंगा ही, क्योंकि इस तरह से आपको समझ नहीं आना। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको मैं स्टेप बाय स्टेप समझाता रहूं और बताता भी रहूं। ठीक है, ये फूल है जी, इसका हमने 5.5 सूत्र साइज़ करना है। ठीक है, 5.5 का हमारे पास ट्रिमर होता है, हम उसके अंदर मारते हैं। तो फिर उसकी वजह से ये जो है ना, इसका 5.5 से आप थोड़ा सा जो है ना वो एक चौंठ लूज़ कर देंगे तो ये इजीली जो है ना वो उस सुराख के अंदर चला जाएगा। किसी भी पीस का आपने साइज़ करना है, आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने करना ये है कि उसका वर्नियर कैलिपर, ये जो आप देख रहे हैं ये वर्नियर कैलिपर है, इसकी मदद से, इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, ताकि आप लोगों को सबसे पहले इसके बारे में पता चल जाए, वर्नियर कैलिपर के बारे में। ठीक है, एक वर्नियर कैलिपर होता है और एक माइक्रोमीटर स्क्रू गेज होती है, जिसको 1 मिलीमीटर को 100 हिस्सों में तकसीम किया होता है, और इसके अंदर 1 मिलीमीटर को 20 हिस्सों में तकसीम किया होता है। ठीक है, और वो किस तरह से किया होता है, इसके ऊपर पैमाइश किस तरह से निकालते हैं, आप लोग मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको जो है ना वो बता दूंगा इसके बारे में। अच्छा, हमारा टॉपिक क्या था, आपको बताता चलूँगे। वर्नियर कैलिपर जो होता है उसके ऊपर जो होते हैं ना जॉ बने होते हैं, दंदे। ठीक है, उसकी मदद से आप जो है ना वो अंदर वाले कोई भी ग्रुप का साइज़ ले सकते हैं। ठीक है, मीट तो किसी भी साइज, तो जो आगे वाले जो होते हैं उसकी मदद से आप ये जो ऊपर वाला डाया देख रहे हैं इसका साइज़ ले सकते हैं। तो आप लोगों ने कभी भी साइज़ लेना हो तो आप लोगों ने अंदर वाले साइज़ में बोर में वर्नियर डालनी है, तो आपको साइज़ मिल जाएगा। उससे आपने एक चोंट लूज़ कर देना है। कोई साइज़ अगर आपका एक्यूरेट नहीं है, एक्यूरेट साइज़ चाहिए, तो उसकी मदद से जो है ना वो आपको माइक्रोमीटर स्क्रू गेज की मदद लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो अभी ये जो बटन आपके सामने तैयार किया जा रहा है, इसका ये तरीक़ाकार है, इस तरह से इसको तैयार करते हैं। ये देखिए जी, साइज़ वगैरह हो गया। अब इस ड्रिल मशीन की मदद से हम इसको सुराख कर देंगे यहाँ पर, ताकि ये इसके आगे जो है ना वो एक बोल्ट लगना होता है लंबा सा, उसके ऊपर एक गुटका आता है जिसको देसी ज़ुबान में गुल्ली कहते हैं। ठीक है, और इंग्लिश में इसको गुटका कहते हैं। वो चढ़ाना है, उस गुटके को जो है ना इस बटन ने मूवेबल करना है आगे पीछे, तो उस गुटके की मदद से हमारा जो है ना वो पीस सीधा होना है। ठीक है, अब इसको ये मुस्बिल लगा देंगे, ये देखिए।
अच्छा ठीक है। अब ये मोस भी लग चुका है, ठीक है। अब हम इसको ब्याज का चीरना जो कि अभी आपको मैं दिखाता हूँ, ये बड़े में से इसको आगे से गुच्छक लगा देंगे लाइव वगैरह। अब इसको जी हम इसके जो है ना चीरने की मदद से इसको जो है वो ग्रुप डाल देंगे आगे करके, और इसको ग्रुप डालने से पहले आगे इस जो है ना वो बैरिंग से अंदर की सपोर्ट देनी पड़ती है, क्योंकि इसके सपोर्ट से ना हम जो है हमारा पीस खुलता नहीं है चक्के से। ये देखिए जी, अब इसको ग्रुप डाला जाएगा, ये देख सकते हैं जी, ठीक है। ये ग्रुप क्यों डाला जा रहा है, क्योंकि जब इसने दूरबीन के अंदर जाना है और ऊपर से इसको कावला लगा देना है ताकि ये पीस बाहर ना आ सके और यहीं पर जो है ना वो घूमता रहे, ठीक है। इस तरह से इसकी फिटिंग होती है। ये देखिए ये पीस हमारा रेडी हो चुका है। अब न्यू वीडियो देखने के लिए तो भाई ये देखिए पुराना पीस है, ठीक है, और ये न्यू पीस है, ठीक है। इस तरह से इसको बनाया गया। तो कैसी लगी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हमें दुआ में याद रखिएगा।